पहले ही कहा था इतनी दूर नहीं आते। नहीं, तुम्हें तो एडवेंचर चाहिए। तो मुझे क्या पता, तुम्हारी तरह तुम्हारे बाइक का भी दिल बहुत कमजोर है। बाइक स्टार्ट नहीं हो रही है, चलो अब। भूल जा मंजिल और चलो। हालत मेरी खराब हो रही है। अरे क्या हो गया? आप लोग को मूड क्यों खराब है? कहाँ जा रहे थे? भाई साहब, जाना तो बहुत दूर था, पर इनका दिल कमजोर और लिमिट भी कम। कमजोर उमजोर कुछ नहीं है। अच्छा मैं देखता हूँ 1 मिनट। ओहो, फ्रिक्शन, इंजन गर्म और दिमाग भी। ठीक है, हो जाएगा, मैं देखता हूँ। छोटू, भाई को ठंडा पिला, तब तक मैं ऐसे ठंडा पिलाता हूँ। ये लीजिए, हो गया। फ्रिक्शन अवॉइड करो तो सब स्मूथ चलती है, मोटरसाइकिल भी और रिश्ते भी। उस्ताद। इनियोस इंजन ऑयल अब गाड़ी की लिमिट टेस्ट करो।